So very good evening to everyone. As you know, we have decided to do this webinar on a couple of topics, and then we will move on to some important stocks which we feel might move in a medium to short to medium term. By short to medium term, we mean 6 to 9 months. Here we are not talking about day trading short term, which is a few days or few weeks. And we will discuss about what are the Nifty short term and long term scenarios. After that, we'll have an open mic session where we will try to answer the questions that you might be having. The questions can be stock specific or about market in general. So starting from the very important point, that is, what Nifty looks like in the short term. So here I have drawn a Nifty chart on daily scale, and don't be scared after looking at this chart. This Nifty chart looks like a diamond or a kite flying with a string, right? So every line has a specific meaning. We'll not get into the specifics. But in general, what I would like to say is that what this picture indicates is that Nifty is consolidating. And Nifty is consolidating pretty solidly for the next bull run. There are a lot of waveforms in application here. Some of them are called Elliott waveforms, and there are other waveforms in action, because of which Nifty had made a peak of 18,600. Then it went up to 18,800 over here. You can see where my mouse is right now. And then from that point on, it is continuously in a downtrend. It is giving a bounce from certain levels, but again, due to weakness or due to global factors. I would say more about global factors and some local factors as well, like the Adani saga that played out recently. So we saw the Nifty falling down. So this falling down phase after a massive bull run that we saw during COVID times is called consolidation phase of the Nifty. Consolidation phase we have seen in past can go on from 6 months to 18 months to 24 months. But what the chart indicates over here is that this might be the consolidation phase might be in its last leg. There are other factors also, fundamental factors, macro factors, which also indicate the same. We'll go on to them once we finish the analysis of this chart. So if you look at this chart, what it tells me is that for the recent momentum that has broken in Nifty, what it looks like is that guys, please mute everyone. So if you we will unmute only when you have questions or during the Q&A session. The sounds coming from unmuted mics usually disrupts the flow. So I'd like request everyone to stay on mute. Okay. So what it looks like is that Nifty might be consolidating in this region. And the bottom looks like around 100 or 150 points from where it is right now. So what it looks like right now is 17,325, 17,255 might be the range from where Nifty will begin a short relief rally. Now, for that relief rally to become bull rally, Nifty has to sustain above this line. And this line is around 18,250 levels. So only when Nifty closes above this line, that is 18,267 or something like that,
only after that we can say that yes, bulls are back and bull market is back. Bulls will somewhat be more comfortable only after 17,783 or 17,800 is breached, that is 200 days EMA. So right now the Nifty is below 50 days EMA even and below 200 days EMA. So as per my mother father theory, those who know it, you know, it is behind mummy's pallu as well as daddy also will give him daddy resistance when it tries to cross 17,580 or 17,600. But as we said, this should be the bottom. And if, you know, some other catastrophes play off in the SVB bank saga that happened in US, which should not affect our market much, but yes, banking sector in general can be in pressure. And in such worst case scenario, Nifty can go to 6,900 levels and 16,700 levels. On Friday, what happened is that Nifty took a very, very solid support around 17,325. And then it closed well below 17,452, which is an important resistance. But you can say that this candle, which we can see over here, I'll just try to expand it a little bit. It touched this zone, 17,325 zone, and then jatke se upar gaya, you know. So that means that 17,325 range is going to give us thoda udhar se support milega, thoda support humko 17,255 se milega. Agar 17,255 tootta hai, to fir hamare paas 17,000, 16,900 and 16,700 ka ek support hai. 16,700 jo hai, that is a major support, which I think, in my opinion, should not be broken unless there is, you know, a massive catastrophe. Now coming to a Nifty long term view. So Nifty long term mein maine idhar 3 saal ka scenario imagine kiya hai, the best case scenario where Nifty can be in the next 3 years. Looks like the channel top, this channel which is formed from in this chart you can see it from 2016. But actually, this channel starts when we go to Trading View during question and answer session. So, I will tell you where I will take it. And this is 3-4 years back. I mean, 2013, 2014, 2014, this Nifty is running in this channel. Like water is running in a canal. So, Nifty is running in a canal. So, this is Nifty's canal, which is telling us that as we reach March 2026, so in March 2026, if you can see over here, so usme the best case scenario could be that Nifty is around 27,576 zone. So that looks like the channel top, and that looks like the best case scenario for Nifty. The worst case scenario looks like 20,000 right now. If you can see, I don't know, there is some issue with my mouse. Okay. I'll try to replug my mouse. Yes. So the best case scenario looks like 27,576. The worst case scenario looks like 20,000. In case there is, you know, some global catastrophe or world war kind of scenario, only then we would see Nifty around 15,000 mark in, you know, that is the worstest of the worst case scenario. But if you look at the sweet spot where Nifty can probably be, by the best assumptions, or by, you know, not thinking it very positively, not being very optimistic, neither being very
nihilistic or being very negative, the sweet spot where Nifty can be looks like around 23,500 range in the next 3 years. So if we talk about 20, if Nifty reaches there, which is the channel middle line, you know, neither being too negative, neither being too optimistic. तो अगर निफ्टी यहाँ पे पहुंचता है तो हम देखेंगे कि ये 23,500 के करीब हो सकता है. सो वॉट डज दैट मीन? सो इफ द निफ्टी इज अराउंड 23,500 और 23,500, देन इट मीन्स दैट निफ्टी वुड हैव ग्रोन अराउंड 30 or 40% फ्रॉम वेयर इट इज राइट नाउ 17,300 odd, राइट? तो 30 से 40% अगर निफ्टी ग्रो हुई है तो यू कैन इमेजिन व्हाट विल बी द प्राइस ऑफ RIL, L&T, TCS, HDFC, एशियन पेंट्स, बजाज फाइनेंस, फिनसर्व्स. जस्ट यू कैन इमेजिन व्हाट द प्राइस विल बी. यू कैन गिव योर आंसर्स इन योर रिस्पेक्टिव ग्रुप्स. आपको क्या लगता है, या आपके आंसर मुझे DM भी कर सकते हैं कि अगर जो हमने देखा इधर उसके हिसाब से निफ्टी इज अराउंड दिस स्वीट स्पॉट ऑफ 23,500, तो फिर वो कहां पे. जा सकती है. माय माउस इज ट्रबलिंग मी अ लिटिल, आई एम सॉरी. सो देयर इज अ स्कोप ऑफ 30 to 40% points in Nifty in the long-term scenario, that is 3 years. Now coming back to the important questions, क्योंकि ये जो 23,000 आप बता रहे हो वहां पे Nifty जाएगी 3 साल में, लेकिन मतलब Nifty के अच्छे दिन कब आनेंगे? Where will you know the next bull run start? Or when will the next bull run start? तो उसके लिए जो उसके लिए वी विल हैव टू लुक एट व्हाट इज हैपनिंग इन US, और इफ यू आर पार्ट ऑफ आवर स्पेशल ग्रुप और नॉर्मल ग्रुप्स, मैं उसमें काफी बार बताता रहता हूँ कि पॉवेल इज द हेड ऑफ US फेडरल रिजर्व्स एंड हाउ दे आर इंक्रीजिंग द रेट्स फ्रॉम लास्ट फ्यू मंथ्स, फ्रॉम लास्ट 1 ईयर, और अभी पिछले 1 साल में 0 to 500 basis points ऑलरेडी बढ़ा चुका है US फेडरल रिजर्व्स. नाउ US इज लाइक एन एलिफेंट, और बाकी जो इकोनॉमी है वो बड़े में बड़ी इकोनॉमी चाइना जो है, जो इसको हम कंसिडर कर सकते हैं, तो चाइना इज लाइक अ रैबिट कंपेयर टू दैट. तो खरगोश जब हाथी जब सो जाता है तो भी खरगोश से बड़ा होता है, राइट? सो व्हाई सम पीपल कह रहे यूएस ने 25 basis points बढ़ाया तो हमारी मार्केट क्यों गिरती है, या यूएस कभी आज से कुछ साल पहले बेसिस पॉइंट कम करता था तो हमारी मार्केट क्यों बढ़ती है, क्यों, क्या कनेक्शन है? क्योंकि जो यूएस करता है उसके रिपल इफेक्ट्स पूरी दुनिया में जाते हैं. जो सबसे बड़ी दो इकोनॉमीज हैं वो अगर कुछ काम करेंगे, यूएस है, चाइना है, जापान है, इफ दीज इकोनॉमीज डू सर्टन थिंग्स then you know the ripple effects are felt in the global economy. आज पूरा ग्लोब कनेक्टेड है, ग्लोब एक कम्युनिटी है, वसुंधैव कुटुंबकम इन सम वेज और द अदर हो चुका है. तो इन दिस सिनेरियो व्हाट जो मार्केट लीडर करेगा उसका इफेक्ट दूसरी इकोनॉमीज पे, दूसरे कंट्रीज पे भी जरूर आएगा. तो अभी पॉवेल ने कुछ दिन पहले, 2-3 दिन पहले एक स्पीच दिया था, उससे पहले मतलब जब मार्च शुरू हुआ तब ये जो एक्सपेक्टेशन था वो कुछ इस तरह से था कि भाई मार्च में, अभी 22 मार्च को जो होने वाला है FOMC का मीट, उसमें 25 बेसिस पॉइंट बढ़ाएगा यूएस, फिर मई में 25 बेसिस पॉइंट बढ़ाएगा, जून में 25 बेसिस पॉइंट बढ़ाएगा, उसके बाद पॉज होगा एक क्वार्टर का, और वो पॉज के बाद हो सकता है दिसंबर से या फर्स्ट क्वार्टर ऑफ 24 से जो रेट है वो कम करना चालू करेगा यूएस. बट अभी इन्होंने एक स्पीच दी है पॉवेल ने रिसेंटली, विच इज प्री FOMC स्पीच. इन दैट इट लुक्स लाइक थोड़ा उसमें सिचुएशन चेंज होने वाला है, और जो रेट्स हैं वो कुछ मार्च में 50 बेसिस पॉइंट्स का अंदाजा है, जिसकी वजह से यू नो
उन्होंने स्पीच दी, उसके बाद से पूरे ग्लोबल मार्केट नीचे आने लगे, गिर गए और काफी डाउन हो गए। हमारे भी अराउंड 18,100 के करीब हम लोग भी थे, वहां से सीधा 17,300 पे आ गए कुछ पिछले 2-3 दिन में आफ्टर द पॉवेल स्पीच। सो द एक्सपेक्टेशन नाउ इज दैट 50 BPS इन मार्च। इसका क्या इम्प्लीकेशन पड़ेगा निफ्टी पे और कब अच्छे दिन आएंगे उस पर मैं आता हूँ। तो मार्च में 50 BPS, मई में 25, जून जुलाई में 25 25, उसके बाद एक पॉज होगा और हो सकता है कि दिसंबर में पहले जो अंदाजा था उसके बदले जो फर्स्ट क्वार्टर है उसमें भी एक आध महीना, यानी कि जनवरी या फरवरी का जो FOMC होगा उसमें एक 25 बेसिस पॉइंट का और वहां से रिवर्स होना चालू होगा, जो कि हमको 2024 के फर्स्ट क्वार्टर में तो 50 BPS ये होना चालू होने वाला था, उसके बदले सिर्फ हो सकता है कि 25 BPS का रेट कट होना चालू हो, दैट टू आफ्टर वन मोर पॉज इन जनवरी, तो फेब्रुवरी से चालू होगा। तो करीब करीब यहां से आप समझ लीजिए कि 10 महीने और हैं जहां पे रेट हाइक या रेट पॉज होने वाला है। तब मार्केट जो होता है, स्टॉक मार्केट जो होता है वो फॉरवर्ड लुकिंग मार्केट होता है, राइट, फॉरवर्ड लुकिंग इन नेचर, मतलब जो प्राइसेस आप यू ऑलवेज जो शेयर ट्रेड्स ऑन अ फॉरवर्ड पी, कि भाई आज से 1 साल के बाद TCS की क्या कमाई होगी, आज से 1 साल के बाद रिलायंस की क्या कमाई होगी, आज से 1 साल के बाद HDFC बैंक की क्या कमाई होगी, इस फॉरवर्ड पी पे वैल्यूएशन करके आप शार्क टैंक देखते होंगे तो भी वो बोले आपका क्या सेल्स है, तो मैं उसको आपको 3x वैल्यूएशन देता हूँ या 5x या 10x वैल्यूएशन देता हूँ, इस तरह से उसका वैल्यूएशन होता है। तो कहने का मतलब है कि जब ये रेट पॉज होना शुरू हो जाएंगे तो हो सकता है कि ऑलरेडी एंटिसिपेटिंग दैट ओके, जब पॉज हुए ही हैं तो रेट कट भी चालू होंगे, आज नहीं आज से 3 महीने बाद, 4 महीने बाद, 6 महीने बाद, तो उस टाइम से एक मार्केट में मोमेंटम आना शुरू हो जाए, एक बुल रन शुरू होने के चांस है। और व्हेन द एक्चुअली रेट हाइक टेक्स प्लेस मे बी इन जनवरी और फरवरी नेक्स्ट ईयर, वहां से तो जो पेस में बुल रन आएगा तो द पीपल हु आर सिटिंग ऑन साइड्स विल नॉट बी एबल टू एंटर। तो अभी हमारे पास पीरियड क्या है, वी आर इन मार्च एंड लुक्स लाइक केस भाई सितंबर तक रेट हाइक्स होंगे और फिर सितंबर से पॉज चालू होगा, तो वी हैव अराउंड 6 मंथ्स टाइम, राइट, मार्च से लेके अभी से लेके थर्ड क्वार्टर तक। तो ये जो 6 महीने हैं, हाउ यू कैन यूज दिस 6 मंथ्स, ये 6 मंथ्स यू कैन यूज इन यू नो इन्वेस्टिंग मनी, आप म्यूचुअल फंड्स में अच्छे पैसे डालो, आप इक्विटी के जो अच्छे अच्छे टॉप कंपनीज टॉप शेयर्स हैं उनमें थोड़ा थोड़ा करके, जब जब वो TCS में बाउंस हो रहा है तो आप TCS पकड़ रहे हैं, जब गिर रहा हो तब नहीं, ऑलवेज ऑलवेज कैच अ बाउंसिंग बॉल जो मैं बोलता हूँ, नेवर कैच अ फॉलिंग नाइफ, ओके। सो यू कैन कैच दी स्टॉक्स व्हेन दे स्टार्ट टू, आफ्टर फॉर्मिंग बॉटम व्हेन दे स्टार्ट टू बाउंस। तो रिलायंस हो गया, TCS हो गया, एशियन पेंट्स हो गया, बजाज फिनसर्व, बजाज फाइनेंस, जो भी टॉप निफ्टी की कंपनीज हैं वो आप इस फेज में पकड़ना चालू कर सकते हैं। जब मार्केट फुल मोमेंटम में आ जाए तब आप मिड कैप स्मॉल कैप ये भी एक्यूमुलेट करना चालू कर सकते हैं, बट योर फर्स्ट प्रायोरिटी शुड बी पिकिंग अप जेम्स व्हेन दे आर बाउंसिंग। तो लार्ज कैप और कुछ बहुत ही अच्छे मिड कैप स्टॉक्स जो हैं, माय पर्सनल दिस विल बी दैट इन द नेक्स्ट 6 मंथ्स दिस इज अ टाइम टू यू नो गो ऑल आउट इन द मार्केट एंड स्टार्ट पिकिंग अप जेम्स विच आर लाइंग एट अ लेवल विच यू विल नॉट गेट इन से कपल ऑफ इयर्स टाइम। फिर आप कभी सोचोगे कि यार एक टाइम पे, जैसे कि अभी कई आपके पेरेंट्स या कई लोग बात करते होंगे कि यार एक टाइम पे HDFC बैंक 300 में मिल रहा था एंड आई डिड नॉट टेक इट, एक टाइम पे रिलायंस 800 में 700 में मिल रहा था लेकिन मैंने उस टाइम पे नहीं लिया और उस टाइम पे मैं सुजलोन लेके बैठ गया, राइट। तो दिस इज द टाइम कि अभी 1500 1600 में जो HDFC बैंक मिल रहा है, 2300 रुपए में जो रिलायंस मिल रहा है, तो थोड़ा थोड़ा करके ये सब स्टॉक जो है जिसमें आपका हाई कन्विक्शन है वो आप एक्यूमुलेट करना स्टार्ट कर सकते हैं एज सून एज दे
form a bottom and start bouncing from there. If you are not able to identify the stocks, तो आप म्यूचुअल फंड कर लो, लार्ज एंड मिड कैप, फ्लेक्सी कैप या ऐसे कोई बहुत सारी अच्छी म्यूचुअल फंड कंपनी के अच्छे फंड हैं जो मैं आपको सजेस्ट कर सकता हूं. यू कैन कनेक्ट विद मी वन ऑन वन एंड वी कैन गिव यू सम सॉलिड सजेशंस रिगार्डिंग सम सॉलिड फंड्स वेयर यू कैन डू लमसम इन्वेस्टमेंट एज वेल एज यू कैन स्टार्ट सिप इन्वेस्टमेंट. और एक डेब्ट में आपने बड़ा अमाउंट डाल दिया और उसमें से एसटीपी मतलब सिस्टमेटिक ट्रांसफर प्लान के हिसाब से आपके भाई हर 15 दिन पे या हर हफ्ते पे 20,000 रुपया, हर हफ्ते पे 10,000 रुपया, इस तरह से आप एक सिस्टमेटिक ट्रांसफर प्लान करके भी इन्वेस्ट कर सकते हैं. तो द सिस्टम विल टेक केयर कि भाई चलो मैं 10 लाख रुपये इन्वेस्ट करने के लिए तैयार हूं लेकिन मेरे पास टाइम ही नहीं है. तो देखने का, सिलेक्ट करने का, चार्ट देखने का, बात सुनने का, ग्रुप में मैसेज पढ़ने का भी टाइम नहीं है. तो आप वो 5-10 लाख रुपया या तो किसी को पीएमएस के लिए दे दो और या तो फिर आप वो 5 या 10 लाख रुपया व्हाट यू डू इज यू पार्क इट इन अ डेब्ट फंड एंड यू मेक अ एसटीपी सिस्टमैटिक ट्रांसफर प्लान के जरिए से आप उसको कोई फ्लेक्सी कैप फंड में या लार्ज टू मिड कैप फंड में उसको भाई एक्स अमाउंट पार्क किया तो X/20 या X/10 जो भी आपका वो हो उसके हिसाब से आप हर वीक या हर महीना ट्रांसफर भी कर सकते हैं. तो दिस 6 months आर वेरी क्रिटिकल फॉर द नेक्स्ट 3-5 years ऑफ योर इन्वेस्टमेंट जर्नी. आई वुड रिक्वेस्ट एवरीवन टू यूटिलाइज दिस 6 months वाइजली, यूटिलाइज एवरी फॉल वाइजली, यूटिलाइज एवरी बाउंस वाइजली एंड अकॉर्डिंगली प्लान फॉर फ्यूचर. दिस 6 months द इन्वेस्टमेंट दैट यू आर गोइंग टू डू इन दिस 6 months, ये 6 महीने में जो जो आपने इन्वेस्ट किया वो आगे चल के यू नो इट इज गोइंग टू गिव यू सॉलिड रिटर्न्स. ये आप देख सकते हैं चार्ट निफ्टी कहाँ जा रही है, राइट? तो इसपे से आप एक अंदाजा लगा सकते हैं कि क्या होने वाला है. तो ये तो मैं एक मीडियम वो कर रहा हूं कि भाई 23,500 होगा. अगर प्रॉपर बुल रन हो गया 2024 में, जो मार्केट को चाहिए वैसी गवर्नमेंट फिर से अच्छी मेजोरिटी के साथ आ गई, 2024 ज्यादा दूर नहीं है, तो फिर वहां से एक मार्केट का मोमेंटम भी आप देख सकते हैं कि बहुत बढ़िया पिकअप हो. और ये 27,500 क्या 28,000 या 30,000 भी देखने मिल जाए तो मुझे ताजुब नहीं होगा. आई विल नॉट बी सरप्राइज इफ दिस 27,500 इज ब्रीच्ड एंड वी सी 30,000 लेवल्स ऑन निफ्टी बिफोर कंप्लीशन ऑफ 3 years. बट being very optimistic, we should not think about more than 27,000. And 20,000 आप देखिए कि वो तो channel bottom होगा 3 साल के बाद. तो in even if goes to 20,000, आज हम 17,000 पे हैं, तो 17 से 20 भी एक काफी अच्छा growth potential है. जहाँ पे if the Nifty is growing by 3,000 points, आप समझ लो कि आप के जो चुनिंदा share हैं, where you know which are going to outgrow Nifty, तो वो कहां पे होंगे. और अगर आप मध्य मार्ग अपनाते हैं, बीच का सोचते हैं, तो फिर ये 23,500 तक का एक लेवल है. तो आप अंदाजा लगा लो कि भाई 35-40% निफ्टी यहां से ग्रो हो सकती है अगले 3 से 6 महीने के बीच में. अच्छे दिन आना शुरू हो सकते हैं. द बेस्ट पॉसिबल आउटकम इज 3 months. फर्स्ट वुड बी अराउंड 6 महीना और ये कंगारू मार्केट चलेगा. कोई लोग बोलते हैं भाई ये क्या मार्केट है यार विशाल, क्या हो रहा है? मैं बोलता हूँ ना ये बुल मार्केट है ना ये बेयर मार्केट है, ये कंगारू मार्केट है कि भाई सदा एक बार 15,600 से 18,800 जाता है, फिर 18,800 से 17 आता है. तो एक कंगारू की तरह ऊपर नीचे हो रहा है मार्केट, कंसोलिडेट हो रहा है मार्केट. ये जैसे कोल होता है, कोल मैंने ट्वीट भी किया था, कोल जो है कॉम्प्रेस होके कंसोलिडेट होके डायमंड बन रहा है. तो निफ्टी ने तो यहाँ पे डायमंड ऑलरेडी बना दिया. देखो ये डायमंड के बॉटम पे है, ये डायमंड तोड़ के जब निफ्टी ऊपर निकलेगा तो आपका पोर्टफोलियो भी है जो शायद अभी थोड़ा ब्लीड भी कर रहा होगा, वो कोल डायमंड बनने वाला है. बट यू शुड बी विद गुड स्टॉक्स, गुड कंपनीज, गुड मैनेजमेंट्स, एथिकल मैनेजमेंट्स विच आर adapting to the new situation, adapting to the new scenarios and adapting to the new market and economic requirements. ऐसी कंपनियों के साथ होना जरूरी है.
Now coming to the मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट फॉर फ्यू गाइस के जो वेट कर रहे हैं कि भाई शॉर्ट टू मीडियम टर्म, तो शॉर्ट टू मीडियम टर्म इन माय ओपिनियन हियर विल बी 6 to 9 months। ओके, तो उसमें अब क्या होने का चांस है, कौन से स्टॉक के हम बात करेंगे, तो जस्ट अ मिनट। इन द माउस सो वन ऑफ द स्टॉक्स दैट लुक्स वेरी गुड टू मी इज स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया लिमिटेड। एज सून एज यू नो द रिक्वायरमेंट मार्केट खुलेगा, थोड़ा तेजी आएगा, चाइना विल ऑल्सो ओपन अप एंड रेट हाइक्स के बदले पॉज चालू होगा, रेट कट्स चालू होंगे, तो इंफ्रास्ट्रक्चर बिजनेस, इंफ्रास्ट्रक्चर इन द ग्लोब इज गोइंग टू ग्रो अप। इंडिया में तो काफी, तो मेटल्स का भी एक साइकिल आज से 3 4 6 महीने में अच्छा चलने का चांस है। इन एडिशन टू दैट स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया इज अ गुड डिविडेंड स्टॉक जो आपको 5.4% डिविडेंड भी देता है, और इसमें एक गुड बाय जोन इज 74 to 84, बेस्ट बाय जोन इज 64 to 74। यू कैन इवन बाय सम ट्रैकिंग क्वांटिटी एस सी एम पी। तो इवन दिस, इवन एट दीज प्राइजेस द डिविडेंड यील्ड इज अराउंड 5.4%। द नेक्स्ट स्टॉक दैट वी आर गोइंग टू टॉक अबाउट इज मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज। तो मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज डिविडेंड यील्ड इज ओके अराउंड 1.2% ओनली। देयर इज अ पोटेंशियल ऑफ ग्रोथ अराउंड 10 to 15% नेक्स्ट 6 to 9 months। द बेस्ट बाय जोन्स विल बी अराउंड 1146 to 1350 एंड गुड बाय जोन्स विल बी 1350 to 1400। यू डोंट नीड टू टेक एनी नोट्स और एनीथिंग। ये जो है मैं आपके रिस्पेक्टिव ग्रुप्स में इसका एक पीडीएफ कॉपी बना के, ये प्रेजेंटेशन का पीडीएफ कॉपी बना के आई एम गोइंग टू सेंड इट। सो नो नीड ऑफ टेकिंग नोट्स, यू विल गेट दिस एज अ पीडीएफ। तो ये एक आपको इसमें स्टॉप लॉस 1140 रख के चलना होगा। मार्केट कैप ऑफ मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज इज अराउंड 7,542 करोड़ एंड राइट नाउ द प्राइस इज 1479। गुड बाय जोन इज 1350 1400। बट एक बात का ध्यान रखना है, जब ये प्राइस आ जाए तो खरीद लो, ऐसा नहीं है, उसको उधर सेटल होने दो। जब गिर रहा है, प्राइस कम हो रहा है, तब नहीं खरीदना है। एक बॉटम बना के जब बाउंस हो रहा हो तब करीना है। देखो मार्केट को 10 15 20 50 रुपए, व्हाई वी आर बाइंग दिस मल्टी कमोडिटी एक्सचेंज, सो दैट इट विल गो टू 1700, सो दैट इट विल गो टू 1800 और 2000, राइट? तो वी शुड बाय। वो लालच में नहीं आ जाना है कि भाई चलो चलो 1200 में या 1350 मिल रहा है, विशाल भाई ने 1350 लिखा था, ले लो। देखो, वेट करो, देखो, हो सकता है 1300 में भी मिल जाए, 1250 में मिल जाए। 1250 पे अगर बॉटम है, वहां पे वो बहुत थोड़ा कंसोलिडेटेड होगा, फिर जब ऊपर जाने लगे और एक दो ग्रीन कैंडल बना देता है, बाउंस कंफर्म कर देता है 50 200 EMA के ऊपर आ जाता है, उसके ऊपर स्टेबल हो जाता है, तो 50 रुपये महंगा खरीदो ना। हम तो 500, हम तो 20% या 15% या 30% ये हमको बेनिफिट करेगा। वी आर बाइंग दैट फॉर 15 20 30% गेन्स, राइट? एनी स्टॉक। सो नो हार्म इन गिविंग 25 50 रुपीज टू द मार्केट एंड बाइंग इट लिटिल एक्सपेंसिव, बट बींग श्योर दैट दिस स्टॉक इज गोइंग टू ग्रो फ्रॉम हियर एंड गो अप फ्रॉम हियर। ओके, जब गिर रहा हो तब मत खरीदो, बॉटम बना के बाउंस हो रहा हो उस टाइम पे खरीदो। द नेक्स्ट स्टॉक ऑन माई रडार इज HCL टेक्नोलॉजीज। सो HCL टेक्नोलॉजीज द बेस्ट बाय जोन विल बी 900 to 1000, गुड बाय जोन 1000 to 1100। डिविडेंड यील्ड एट सीएमपी इज 4.3%। ट्रैकिंग क्वांटिटी कैन बी टेकन एट सीएमपी। ट्रैकिंग क्वांटिटी क्या होता है कि समझो मुझे आई वॉन्ट टू बाय HCL टेक फॉर इन माई पोर्टफोलियो वर्थ ₹50,000। ओके, बट आई विशाल भाई ने तो गुड बाइंग जोन 1000 से 1100 दिया हुआ है, तो ट्रैकिंग क्वांटिटी क्या हुआ? ट्रैकिंग क्वांटिटी इज जैसे x/10, तो मुझको 50,000 का HCL टेक्नोलॉजी लेना है ना, तो व्हाट आई विल डू इज आई विल बाय HCL टेक वर्थ ₹5,000, ओनली 5 शेयर्स आई विल बाय।
Okay, because of these five shares, because they are in your portfolio, you will track the price. Otherwise, out of mind, out of sight हो जाने का chance है. Out of sight is out of mind. तो ये आपके portfolio में होगा ना, तो आप track करेंगे. अच्छा क्या हुआ, आज 10 रुपया बढ़ा, अच्छा 10 रुपया कम हो गया, अरे और 20 रुपया कम हो, तो यू विल कीप ट्रैकिंग. तो जब ये जोन आएंगे वहां पे बॉटम बनेगा, और when this starts to bounce from there, तो उस टाइम पे आप उसको खरीद सकते हैं. या तो ये ऐसी कंपनी है कि इसमें सिप भी पॉसिबल है, आपको 50,000 अगर लेना है तो अगले 5-6 महीने, मैंने बोला है कि मार्केट कंसोलिडेट हो रहा है, या 3 महीने, तो हर महीने 10,000 का खरीदो, 10-10 HCL खरीद के छोड़ दो, जो प्राइस है, तो आपको 6 महीने का जो प्राइस होगा उसका भी एवरेज मिल जाएगा, राइट. तो या तो आप जैसे म्यूचुअल फंड में सिप बाइंग करते हैं, स्टॉक मार्केट में भी सिप बाइंग की जा सकती है एक डिसिप्लिन के साथ. या आप बोल दो आपके ब्रोकर को कि भाई हर महीने में ये 10,000 डालूंगा, आपको 10 HCL टेक ले लेना है जब भी वो बेस्ट प्राइस पे हो तब, राइट. तो ऐसे इंस्ट्रक्शन देके भी आप अपना काम करवा सकते हैं. द नीड इज टू वर्क स्मार्टर. सम ब्रोकर्स लाइक अस, वी फॉलो इंस्ट्रक्शंस, वी टेक योर कॉल, वी ऑन योर बिहाफ विल बाय इफ यू हैव गिवन अस इंस्ट्रक्शंस कि भाई ऐसा ऐसा करना है. तो वो जब आएगा लेवल, तो हम आपके बिहाफ पे, आप फिर मीटिंग में हो अरामको के साथ, तो पेप्सी में सीमाद्री साहब, आप कुछ भी मीटिंग में यूरोप के कोई भी कंट्री में बैठे हो, आपका काम हो जाएगा इफ यू हैव गिवन इंस्ट्रक्शंस टू अस. देयर आर ब्रोकर्स लाइक दैट. सो दैट इज हाउ यू कैन बाय सिप इन स्टॉक्स ऑल्सो. सिस्टमेटिक प्लान करके, आपके ब्रोकर के साथ बैठ के आप एक प्लान बना के उस पे इंप्लीमेंट करवा सकते हैं, इफ यू आर बिजी, इफ यू डोंट हैव टाइम, राइट. अदरवाइज यू डिसाइड कि भाई हर महीने की 15 तारीख को जो प्राइस होगा ले लूंगा, और समथिंग लाइक दैट, यू नो, यू कैन हैव योर ओन प्लान, बट स्टिक टू दैट प्लान, बी डिसिप्लिन्ड. सो HCL टेक बेस्ट बाइज ऑन 900 टू 1000, गुड बाइज ऑन 1000 टू 1100. ट्रैकिंग क्वांटिटी क्वांटिटी कैन बी टेकन एट CMP. डिविडेंड यील्ड एट CMP इज 4.3%. ग्रोथ पोटेंशियल 10-15%, एज आई सेड. Escorts Kubota, Escorts was taken over by Kubota last year, and right now it is consolidating around in the range of 1800 and 1850 and 2200, I think. A good price, best buy zone is 18,000 to 19,000, 1900 in my opinion, 1800 to 19. Good buy zone is 1900 to current market price. डिविडेंड यील्ड इसका इतना नहीं है, बट 10-15% ग्रोथ का पोटेंशियल है इस शेयर में. स्टॉप लॉस इज अराउंड 1760, विच आई हैव ऑलरेडी मेंशन्ड. ट्रैकिंग क्वांटिटी कैन बी बॉट एट दिस प्राइस. सो Escorts Kubota, अनदर जेम इन स्पेशलिटी केमिकल सेगमेंट इज SRF लिमिटेड. राइट नाउ इट इज अवेलेबल एट क्वाइट अ गुड प्राइस, अराउंड 2292. Tracking quantity can be taken at CMP. Good buy zone is 2183 to 2250. Best buy zone is 2087 to 2183. It is 67,956 crore market cap company. Not again, it is a growth stock, not giving much dividend, but you have a potential to grow, or you have potential to grow your money around 10-15% in this stock. 2008 can be a stop loss in SRF. Going further, Bosch as auto sector picks up. Bosch is into auto and appliances and auto ancillaries. So Bosch looks a good buy between 16,600 and 17,500. Best buy zone will be 15,904 to 16,600. इतना 18,000 का एक स्टॉक है, तो मैं ये नहीं कहूंगा कि भाई ट्रैकिंग क्वांटिटी कैन बी टेकन एट CMP, बट हाँ, किसी का बड़ा पोर्टफोलियो हो और किसी को 10 या 15 बॉश लेके रखने हो अपने पोर्टफोलियो में, तो यू कैन बाय एट दिस ट्रैकिंग क्वांटिटी कैन बी बॉट एट CMP ऑल्सो फॉर देम. डिविडेंड यील्ड एट करंट प्राइस ऑफ 18,300 इज 2.2%, विच आई विल कंसिडर एज अ गुड डिविडेंड. Potential to grow is 8-10%, and stop loss can be maintained at 15,900 in Bosch.
Next stock is again a good dividend payer, 2.6% Colgate Palmolive. Good buy zone is right now 1461 to CMB is good buy zone, right? Market cap of Colgate, everybody knows, is huge, 40,719 crores. Growth potential is 10 to 15%. Monthly closing is around 1435. Now, monthly closing क्या होता है कि मंथ एंड हो और उस टाइम पे इसका प्राइस 1435 के नीचे आ गया हो, तो जहां पे मेंशन किया है नहीं किया है तो दैट मींस इट इज डेली क्लोजिंग, मतलब डे खत्म हो और प्राइस इसके पीछे। इधर मैंने कुछ मेंशन नहीं किया, स्टॉप लॉस 5900 बॉस में लिखा है, राइट? तो उसका क्या मतलब हुआ कि भाई आज दिन खत्म हुआ और आज 5900 के नीचे बंद हुआ तो फिर इसको बेच देना है, स्टॉप लॉस हिट हो गया। अगर स्पेसिफिकली लिखा है, जैसे कि इधर लिखा है कि भाई मंथली क्लोजिंग या वीकली क्लोजिंग, तो फिर आप वो वीक खत्म होने तक, इसमें मंथ क्लोज होने तक आप वेट कर सकते हैं, क्योंकि उसमें शायद जो एनालिस्ट है उसका ऐसा मानना है कि एक बार ये नीचे जाएगा थोड़ा 1350 तक, लेकिन फिर वहां से बाउंस हो सकता है। तो मंथ अगर 1435 के नीचे क्लोज कर दे, ओनली एट दैट टाइम यू नीड टू सेल दिस स्टॉक। आई होप यू अंडरस्टूड द मीनिंग ऑफ स्टॉप लॉस, why it is required and what is the meaning of weekly closing, daily closing and monthly closing. If you have any questions, we can answer it during the Q&A session at the end of this webinar. My next pick would be Zydus Wellness. The current price is around 1515. Good buy zone is 1400 to 1485. Compounding zone, when the stock क्रॉसेस अबाउट 1597 टू 1620 तो इसको और ऐड करना है, कंपाउंड करना है। मार्केट कैप इज अराउंड 9600 करोड़। कैन एनीवन से व्हाट आर द प्रोडक्ट्स ऑफ जाइडस वेलनेस, ये क्या बनाती है जाइडस वेलनेस? एक हिंट देता हूं, दे हैव अ मोनोपोली इन समथिंग। स्वीट एब्सोल्युटली राइट। तो ये जो शुगर फ्री है वो शुगर फ्री में इनका 90% मार्केट शेयर है, मतलब जो शुगर रिप्लेसमेंट कैटेगरी है। सर यू कैन म्यूट डाउन। तो शुगर रिप्लेसमेंट कैटेगरी है ना, उसका नाम ही हम लोग इसका नाम ही हम लोग शुगर फ्री के उस पे जानते हैं। शुगर फ्री जैसे कि टूथपेस्ट है उसमें भाई कोलगेट का पेप्सोडेंट दो वाला जो हिसाब है, वैसे ही जाइडस वेलनेस में शुगर फ्री का ऑप्शन क्या है? कोई ऑप्शन ही नहीं है। उसके अलावा शुगर फ्री के अलावा जाइडस ऑल्सो बेनिफिक्चर्स कॉम्प्लान, फिर ग्लूकॉन डी, ये सब भी जाइडस वेलनेस का है। तो 90% मोनोपोली शुगर रिप्लेसमेंट इंडस्ट्री में है फॉर दैट रीजन। और कुछ चार्ट पे भी कुछ ऐसे संकेत बन रहे हैं कि एक बॉटम यहां से वो बना रहा है, तो इट कैन बी अ गुड प्लेस टू पिक दिस स्टॉक अप। 1372 इज द स्टॉप लॉस एंड अगेन एक ग्रोथ, 10 से 15% ग्रोथ का पोटेंशियल यहाँ पे जाइडस वेलनेस में है। नेक्स्ट वुड बी वन ऑफ माय फेवरेट स्टॉक्स, रिलायंस इंडस्ट्रीज। डेली चार्ट पे तो ये 50 और 200 ईएमए के नीचे है शायद, बट वीकली में 50 के नीचे है, 200 के नीचे नहीं है। सो वन ऑफ द मोस्ट प्रीमियर कंपनीज ऑफ इंडिया, ट्रैकिंग क्वांटिटी कैन बी टेकन एट सीएमपी, यस वी कैन बाय एट सीएमपी। बेस्ट बाय जोन विल बी बिटवीन 2065 टू 2200। अगर ये प्राइस पे आपको मिल जाता है तो, आप अगर बहुत लकी हैं तो, गुड बाय जोन इज 2200 टू करंट मार्केट प्राइस। डिविडेंड यील्ड खास नहीं होता है रिलायंस का, इट इज अ ग्रोथ कंपनी, ग्रोथ स्टॉक, तो 10 टू 15% के ग्रोथ के मुझको आसार इसमें नजर आते हैं। स्टॉप लॉस वुड बी क्लोजिंग बिलो 1810। द अदर थिंग अबाउट रिलायंस इज दैट यू नो वंस रिलायंस डिसाइड्स टू स्प्लिट इनटू डिफरेंट कंट्रीज, इनटू डिफरेंट कंपनीज, तो उस टाइम पे देयर इज अ पोटेंशियल ऑफ ह्यूज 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 वैल्यू अनलॉकिंग इन रिलायंस। एंड दिस टिल डेट रिमेन्स वन ऑफ माई फेवरेट स्टॉक्स इन द इंडस्ट्री। अभी थोड़ा मोमेंटम डाउन है तो मार्केट का भी मोमेंटम डाउन है।
HDFC बैंक अगेन वन ऑफ माई फेवरेट बैंक स्टॉक, थोड़ा स्लो मूविंग है रिलायंस की तरह, कंसोलिडेट काफी हो रहा है, यस बट इट लुक्स गुड टू बी बॉट, ट्रैकिंग क्वांटिटी कैन बी बॉट एट CMP, बेस्ट बाय जोन विल बी अराउंड 1354 एंड 1500, गुड बाय जोन विल बी अराउंड 1500 टू करंट मार्केट प्राइस, और मार्केट कैप जो है HDFC बैंक का वो 886 थाउजेंड एट कितना है 886,300 करोड़ का मार्केट कैप है. डिविडेंड यील्ड ऑफ द स्टॉक इज अराउंड 1% एंड स्टॉप लॉस आप 1-7-1 इसमें रख के आगे बढ़ सकते हैं. 10-15% ग्रोथ पॉसिबिलिटी इज देयर इन द स्टॉक. एज यू गाइज नो, अगर ये चार्ट बनाना, फ्यूचर्स ऑप्शंस अगर आपको सीखना है तो हैप्पी कैंडल्स इन्वेस्टमेंट और कैश फ्लो इन्वेस्टमेंट सर्विसेस ने एक कोर्स रखा है जो अप्रैल से 2.5 महीने का 2.5 months कोर्स स्टार्टिंग. इन एडिशन टू मी, मिस्टर रेनी जॉर्ज इज द ओनर ऑफ रेनीसन एंटरप्राइज, इज एन एक्सपर्ट इन बिहेवियरल इकोनॉमी, and Mr. Abhijit Mehta who is an expert in future and options, वो future and options सिखाने वाले हैं. Rainy George जो हैं वो सिखाने वाले हैं behavioral economics, and I am going to teach basics in stock market and charts और techno funda investment जो है वो मैं सिखाने वाला हूँ. तो ये course हम चालू करेंगे April 1st week से, और क्योंकि ये हम तीनों का combination में first batch है तो वी आर गिविंग 25% डिस्काउंट, और ये 30,000 का कोर्स यू कैन गेट इट फॉर 22,500. द कोर्स विल कॉम्प्रिहेंसिवली कवर डेरिवेटिव्स, टेक्नो फंडा एज वेल एज बिहेवियरल इकोनॉमिक्स, ऑप्शन गीक्स, बेसिक एंड एडवांस ऑप्शन स्ट्रेटजीज, वो स्ट्रैडल बटरफ्लाई ये सब आप सीखेंगे, ओपन इंटरेस्ट और PCR क्या है वो भी आप सीखेंगे, बेसिक्स ऑफ ऑप्शन सीखेंगे, बेसिक्स ऑफ फ्यूचर मार्केट सीखेंगे, बिहेवियरल फाइनेंस, देन की फंडामेंटल्स इन ओवरकमिंग बायसेस, व्हाट इज रिलेटिव स्ट्रेंथ इंडेक्स, ब्रेकआउट कैसे पकड़ते हैं, फिबोनाची लेवल्स क्या होते हैं, पैरेलल चैनल क्या होता है, मूविंग एवरेज कन्वर्जिंग डाइवर्जन, मदर फादर थियरी जो है, ट्रेंड एंड ट्राइंगल्स, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेजेस, सिंपल मूविंग एवरेजेस, सपोर्ट रेजिस्टेंस कैसे बनाने हैं, कैसे डिसाइड करने हैं, all these things you can learn in a period of around 2.5 months, जो कि 25 मेरे ख्याल से 24 से 25 classes आपको दिए जाएंगे. Each class will be around 90 to 120 minutes. So it can be a great lifetime opportunity, guys, to learn a lot of things. So those who want to be take part in this training program, they can send me a DM. Or they can contact any person in my team. So ये था. अब इसके अलावा थोड़ा मैं हैप्पी कैंडल्स इन्वेस्टमेंट के बारे में बात करता हूँ. हम शेर खान के सब ब्रोकर्स हैं, और अगर आप हैप्पी कैंडल्स इन्वेस्टमेंट में डीमेट अकाउंट खोलते हैं, फ्री डीमेट अकाउंट है, फ्री डीमेट अकाउंट खोलते हैं तो आपको हमारा जो स्पेशल ग्रुप है उसमें फ्री ऑफ चार्ज एंट्री मिल जाती है, जिसमें आपको रोज बहुत सारे कॉल्स दिए जाते हैं. तो स्पेशल ग्रुप्स में समझिए कि मैं 8-10 एजुकेशनल कॉल देता हूँ एवरी डे, रोज 7-10 कॉल्स होते हैं उसमें. जो फ्री ग्रुप हमारा है उसमें 2-3 होते हैं, जिसे कि आप जानते हैं. और वी आर ऑल्सो अ म्यूचुअल फंड डिस्ट्रीब्यूटर एम पैनल विथ 25 डिफरेंट टॉप म्यूचुअल फंड हाउसेस इन इंडिया, सो वी कैन ऑल्सो हेल्प यू विथ म्यूचुअल फंड्स. वी कैन प्रोवाइड यू एजुकेशनल सर्विस, जैसे कि मैंने आपको बताया एक हैप्पी कैंडल्स और कैश फ्लो मैनेजमेंट सर्विसेज ने मिलकर बहुत अच्छा प्रोग्राम प्लान किया है, तो उसमें भी आप पार्टिसिपेट कर सकते हैं. ओके नाउ गाइस, वी कैन गो टू द क्वेश्चन एंड आंसर सेशन, और क्वेश्चन क्यू एंड ए, आप मुझे अगर कुछ क्वेश्चन पूछना चाहें तो यू आर मोस्ट वेलकम फॉर द क्यू एंड ए सेशन. यू कैन अनम्यूट योर सेल्फ. और कितना जोर से बोलू, मेरा तो
पूरा वॉइस ही फुल है। अच्छा सर, देर आर टू क्वेश्चंस। फर्स्ट इज रिगार्डिंग दिस, व्हाट इज हैपनिंग इन यूएस, राइट? लाइक द बैंकिंग एंड ऑल द स्टफ। आई मीन दिस माइट बी द फर्स्ट टाइम वेयर बाय द बैंक rate of interest have increased so much. Otherwise, not first time, 2008 के time पे हुआ था, लेकिन एक इतने अरसे में, एक साल के छोटे period में इतना नहीं हुआ था। ठीक है, तो sir, usually lending rates, let's say, or is somewhere closer to 1% to 2% in US, right? I'm not able to hear sir, properly. अगर मैं बहुत नजदीक भी आ गया। सर अगर मैंने घर खरीदा तो मेरे को जो रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो हार्डली 1.5 से 2% रहेगा वहां पे, जो कंटिन्यूअस शुरू से था। तो हम आज यूएस के उसके बेसिस पे इंडिया के मार्केट को कैसे वो कंपेयर कर सकते हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल यूएस का मार्केट जो है, इट्स अ वेरी मैच्योर्ड मार्केट। जो 1 या 1.5% स्टेबल था, आज 2% हो गया या 2.5 हो गया, जो भी इन्होंने 500 एकदम से एक साल के अंदर इतना बढ़ाया, okay. तो उससे इमीडिएटली विदिन 6 months हम इंडिया को कंपेयर क्यों कर सकते हैं या यूएस के ऊपर क्यों ब्लेम कर सकते हैं कि क्योंकि यूएस के रेट्स बढ़ रहे हैं तो इसी वजह से इंडिया इम्पैक्ट हो रहा है? ठीक है, इंडियन बैंक से कुछ लेना देना नहीं है, इंडियन बैंक्स का कुछ लेना देना नहीं है यूएस में जो रेट हाइक हो रहा है उससे। ठीक है, आप समझो, देखो देखो, एक रेट हाइक क्यों करता है कोई कंट्री? क्योंकि उसको इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना होता है। इन्फ्लेशन को कैसे कोई कंट्री कंट्रोल कर सकता है? तो फ्री फ्लो जो कैश है आपके पास, जो सरप्लस कैश है वो कहीं पार्क कर दो, आप बैंक में एफडी बॉन्ड ले लो, एफडी में रख दो, राइट? तो वो पैसा तो सरकार, बॉन्ड ले लो तो पैसा सरकार के पास आ जाएगा, एफडी कर लो तो पैसा सरकार के पास आ जाएगा, कहीं पे लगा दो सरकारी कोई स्कीम में तो पैसा सरकार के पास वापस आ जाएगा। सो द मनी इज सक्ड आउट ऑफ द सिस्टम। आपके पास फ्री पैसा है तो आप क्या करोगे? आप 10,000 का फ्रिज 12,000 में खरीदोगे? अरे मेरे को 15 लाख वाली नहीं, 20 लाख वाली गाड़ी चाहिए। तो वो जो आप एक्सेस पैसे से जो आप महंगाई को बढ़ावा देने वाले हो, वो एक्सेस पैसा गवर्नमेंट आपके पास रहने ही नहीं देगी। तो इसलिए रेट हाइक होता है। रेट कट जब होता है कि मंदी होती है, रिसेशन होता है, तो रेट कट करते हैं, राइट? ताकि आप बैंक एफडी में आपका पैसा न डालो और कहीं स्पेंड कर दो। तो गवर्नमेंट महंगाई को कंट्रोल करने के लिए, गवर्नमेंट के पास सबसे अच्छा हथियार रेट हाइक्स और रेट कट्स ही होता है। अब जब अमेरिका वो बोलते हैं कि जब रेट हाइक करता है तो क्योंकि अमेरिका और जापान जो हैं ये सबसे बड़े इन्वेस्टर है, हम एफआईआई बोलते हैं, हम हिंडनबर्ग बोलते हैं, हम जापान का सॉफ्ट बैंक बोलते हैं कि जापान सॉफ्ट बैंक फ्री में, ऑलमोस्ट फ्री में लोन दे रहा है हमको बुलेट ट्रेन बनाने में, राइट? तो ये पैसा पूरी दुनिया में लगता किसका है? यूएस का, जर्मनी का, जापान का। अब जब उनको घर बैठे सरकार 3% या 5% अगर दे रही हो, उनके बॉन्ड यील्ड 5.5-6% मिल रहा हो, जैसे कि अगर आपको कोई एसबीआई कल बोल दे कि भाई एफडी का 15% मिलेगा कल से, तो उस टाइम पे आप उस टाइम पे स्टॉक मार्केट में पैसा लगाओगे या 15% वाली एफडी करोगे एसबीआई? बिल्कुल, मैं एफडी करूंगा सर। तो वैसे ही उधर तो जीरो है इंटरेस्ट रेट, यूएस में जीरो का 3 मिल रहा है, उसको घर बैठे 3% या 5% मिल रहा है, बॉन्ड में 6-7% मिल रहा है, तो वो एफआईआई बन के इंडिया में क्यों आएगा? वो अपनी ही मार्केट में पैसा लगाएगा। तो इसलिए ये लोग, बाकी वर्ल्ड के मार्केट्स पे इसका असर होता है। अब हमारे इंटरेस्ट रेट कौन कम करता है या बढ़ाता है? वो अमेरिका कम कर रहा है या बढ़ा रहा है, इसलिए निर्मला सीतारमण को उससे कुछ लेना देना नहीं है। लेकिन जो महंगाई, अगर हम गेहूं कहीं से लाते हैं, चावल कहीं से लाते हैं, राइस कहीं से लाते हैं, या बहुत सारे ऐसे इंपोर्ट
बहुत कई जगह से लाते हैं और डॉलर का प्राइस बढ़ रहा है, और वो जो हमको कल हो सकता है कि वीट हम कहीं से ले रहे हैं, अभी तो हम एक्सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन समझो कपास कहीं से ले रहे हैं, वीट कहीं से ले रहे हैं, बाजरी कहीं से ले रहे हैं, पाम ऑयल कहीं से ले रहे हैं, कल तक वो 20 रुपए डॉलर था, आज 40 रुपए डॉलर है, अगर वो चीज हाइपोथेटिकल सिचुएशन, देन इन दैट केस व्हाट हैपेंस, इंडिया में भी फिर वो डबल पैसे पे बिकेगा, तो डबल पैसे पे बिकेगा तो इंडिया में इन्फ्लेशन हो गया, तो इंडिया में इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए आरबीआई इंडिया में जितने एक साल में 500 बेसिस पॉइंट बढ़ाए हैं यूएस फेड ने, हमने तो उतने नहीं बढ़ाए, इंडियन गवर्नमेंट ने तो उतने नहीं बढ़ाए, कुछ 100 25 25 दो तीन बार बढ़ाए मेरे ख्याल से, एग्जैक्ट नंबर अभी मुझे याद नहीं है, बट 100 बेसिस पॉइंट बढ़ाया होगा, राइट? तो हमारा जो आरबीआई है वो अमेरिका बढ़ा रहा है तो मैं बढ़ा हूं, ऐसा नहीं है उसका, वो अपना हिसाब से अपने इकोनॉमी को देखते हुए और कुछ फैक्टर्स जैसे कि यू नो इलेक्शन आ रहा है कि नहीं आ रहा है, वो सब चीजों को देखते हुए वो ये चीज बढ़ाते हैं या कम करते हैं। बट क्योंकि बड़े इन्वेस्टर कहां पे बैठे हैं, तो यूएस में बैठे हैं, बड़ी एमएनसी कंपनियां, जो बड़े बड़े आईटी कंपनीज हैं, जो बड़े बड़े स्पेशलिस्ट केमिकल्स हैं, बड़ी बड़ी रिफाइनरी ऑयल एंड गैस कंपनीज हैं, आर्म्स मैन्युफैक्चरर हैं, वो सब तो उधर बैठे हैं यूएस में, जो सबसे बड़े लोन देने वाले लोग हैं, तो एक तो चला गया सिलिकॉन वैली बैंक, सॉफ्ट बैंक है जापान का, ये सब पैसे देने वाले लोग हैं, राइट, दुनिया को, तो वो लोग अपने घर में अच्छा उनको मिल रहा है तो वो उधर पैसा लगाएंगे, तो इसलिए बाकी सब मार्केट गिरते हैं, कह रहे बाप रे ये अमेरिका ने फेड ने रेट हाइक किया तो एफआईआई उधर भाग जाएंगे, तो वो डर के माहौल बन जाता है और फिर वो गिरता है दूसरे ग्लोबल मार्केट। तो यूएस फेड के रेट हाइक से अपने मार्केट पे इस तरह से असर होता है, और वो जो मैंने बोला ना, वो उसके बाद सबसे बड़ी इकोनॉमी कौन सी हम गिनेंगे, तो चाइना और जापान। तो अभी अमेरिका इतना बड़ा इकोनॉमी है कि वो अगर हाथी है वो सो जाता है ना तो भी खरगोश से बड़ा होता है, तो उसके कंपैरिजन में चाइना खरगोश है, बाकी सब तो आप समझ लो चिड़िया टिड्डे कीड़े मकोड़े हैं बाकी सब इकोनॉमी। तो एक एप्पल की जीडीपी हमारे, एक एप्पल का मार्केट कैप हमारी जीडीपी जितना है पूरे देश की, और एक रिलायंस का जीडीपी, रिलायंस का मार्केट कैप पाकिस्तान की पूरी जीडीपी से ज्यादा है, राइट? तो इस तरह इकोनॉमीज का स्केल होता है, स्केल ऑफ इकोनॉमी ऑफ यूएस इज वेरी बिग, दैट्स व्हाई इट इफेक्ट्स अ लॉट। सर, आई होप यू, आई आंसर्ड योर क्वेश्चन। नहीं नहीं, यू डिड। सेकंडली आई जस्ट वांटेड टू चेक विद यू, एक इलेक्शन के टाइम पे एज यू वर टॉकिंग अबाउट, यू सेड के नेक्स्ट ईयर जो है मेजॉरिटी में गवर्नमेंट आएगी तो प्रॉफिट होगा, तो गवर्नमेंट तो इस आज की डेट में भी मेजॉरिटी की ही है, तो क्या इशू है? नहीं नहीं, इशू कुछ नहीं है, आज की डेट में मेजॉरिटी की ही गवर्नमेंट है। मैं बोल रहा हूं कि अगर मार्केट जिसको एक्सपेक्ट करती है वो पार्टी जीतेगी, क्योंकि आप देखो एक तो सब फ्री देने वाली पार्टी है, बराबर है, अगर वो लोग आ गए सत्ता में या कोएलिशन में तो वो फ्री देना और भी बड़ा स्केल पे करेंगे, तो पावर फ्री, इलेक्ट्रिसिटी फ्री, ये फ्री वो फ्री, तो इंडस्ट्री पावर सेक्टर पूरा बैठ जाएगा उससे, तो विल पावर सेक्टर लाइक दैट पार्टी टू कम? नो। फिर बाकी सब जो है वो क्या करते हैं कि भाई मनरेगा करो या फिर कुछ और करो, वो इंडस्ट्री के पीछे इन्वेस्ट करते हैं, नहीं वो कुछ और सोशल, दूसरी एक पार्टी है मैं नाम नहीं लूंगा किसी का, वो सोशल कॉजेस पे ज्यादा देगा कि भाई लेट अस हेल्प माइनॉरिटीज या लेट अस हेल्प यू नो गरीब मजदूर को मनरेगा में 300 रुपये कर देंगे हम उनके, या 350 कर देंगे, या फिर कुछ ऐसी ऐसी स्कीम बनाएंगे कि भाई कर्जा सबका माफ कर देंगे, पेंशन में सबके बढ़ा दो, एक ऐसी पार्टी है, तो वो पावर में आ गई तो भी वो इंडस्ट्री को पसंद नहीं आएगा। एक पार्टी है जो इंडस्ट्री ग्रो करे ये देखती है, नया इन्वेस्टमेंट आए वो देखती है, और उनका मतलब आउटलुक थोड़ा कैपिटलिस्ट टाइप है, थोड़ा प्रो इंडस्ट्री है, तो वो अभी जो है काफी एफआईआई हो सकता है कि साइडलाइन पे बैठे रहें और देखें 2024 में क्या हो रहा है, और फिर वो अगर पार्टी आ जाती है जो उनको पसंद है
जो कि उनको लगता है कि इंडिया में ग्रोथ का एक और साइकिल चलेगा 5 साल का यहां से, देन दे विल पंप इन मोर मनी इफ दैट पार्टी विंस द इलेक्शन. तो इलेक्शन का ये लेना देना. नहीं सर, बस आई मीन प्लीज डोंट माइंड, एज पर योर प्रीवियस सर्टेन स्टेटमेंट्स इन द ग्रुप एज वेल दैट इंडिया इज गोइंग टू बी द मोस्ट वायबल इकॉनमी इन कमिंग ईयर्स इररिस्पेक्टिव ऑफ द पार्टीज एंड ऑल दोस स्टफ बिकॉज ऑफ द यूथ एंड ऑल दोस थिंग्स. तो ये तो कॉन्ट्राडिक्टरी काइंड ऑफ अ स्टेटमेंट इज हैपनिंग ओवर हियर सर. देखो, इंडिया का ग्रोथ होने वाला है कि नहीं होने वाला है, अगर कोई और पार्टी आती है तो मैं बोलूंगा कि हाँ होने वाला है. लेकिन एक FII बन के आप सोचो, आपको क्या पसंद होगा? अभी आपने मुझको बोला FII आएगा कि नहीं आएगा. ग्रोथ तो FII का बहुत पैसा होता है, राइट? करेक्ट. ईस्ट टू बिजनेस हो रहा है, इंडस्ट्री अच्छी ग्रो कर रही है एंड ऑल दो स्टफ, दैट्स एग्जैक्टली व्हाट दे आर लुकिंग फॉर, राइट? एंड आउट ऑफ इट, नहीं नहीं नहीं, यू टेल मी टाटा नैनो गुजरात में क्यों आया बंगाल छोड़ के? वो तो ममता बनर्जी ने वो कर दिया था. ऐसी पार्टियां हैं जो नहीं, ये जमीन नहीं दे सकते, ये लैंड नहीं दे सकते, वो हम ये नहीं देंगे. आपको कंपलसरी केरला में आप जाके देखो, उधर लेबर का कितना इश्यू है. बिग प्रॉब्लम CPI और ये लेफ्ट, क्योंकि पार्टीज बहुत पावरफुल है. एक आदमी को आप नौकरी में से निकाल के दिखाओ, आपकी कंपनी बंद हो जाएगी, आपका प्रोडक्शन लॉस हो जाएगा. और अपोलो टायर वही केरला में, वही अपोलो टायर गुजरात में, 100-100 आदमी को निकाल दो, कुछ नहीं होगा, क्योंकि प्रो कैपिटलिस्ट पॉलिसीज है. तो वो कहां पर डालेगा? ममता बनर्जी के उधर डालेगा, गुजरात में डालेगा, या फिर वो केरला में डालेगा प्लांट, अगर अपोलो टायर को एक्सपांशन करना है तो. और अगर जो प्रो गवर्नमेंट प्रो इंडस्ट्री पार्टी नहीं है तो 5 साल के बाद करूंगा. अभी मुझको जमीन के ज्यादा पैसे देने पड़ेंगे. टाटा 1 रुपये में जमीन दे दी थी सानंद में मोदी जी ने, इसलिए आए थे रतन टाटा इधर, राइट? तो ऐसा होता है. कोई इंडिया तो एक ग्रोथ पाथ पे है, उसका एवरेज एज ही 35 है, अगर इससे बिलो है तो वो कोई भी पार्टी आए ग्रो तो होने वाला ही है. लेकिन एज एन इन्वेस्टर, what will you prefer? You will prefer a party that will let the country grow with lot of infrastructure. Bullet train कौन बोल रहा है? Bullet train अच्छी नहीं है. Bullet train एक ही पार्टी है जो bullet train की बात कर रही है कि भाई it will help the economy. I believe it will help the economy. और बाकी 3-4 जो बड़े opposition party हैं, they are against bullet train. और अगर आप bullet train manufacturer हो, बुलेट ट्रेन के कोच मैन्युफैक्चरर हो, तो आप कौन सी पार्टी को प्रेफर करोगे कि वो सत्ता में आए? तो वैसा एक बुलेट ट्रेन का एग्जांपल दिया. वैसे हर एक इंडस्ट्री में कुछ ना कुछ, कहीं ना कोई जो ऑपोजिशन है ना, उसने रायता फैला के रखा है, आज का जो ऑपोजिशन है उसने. तो इसलिए मेरा कुछ लेना देना नहीं है कोई पार्टी से. ये थोड़ा ज्यादा हो गया ये पॉलिटिकल डिस्कशन, बट ये मार्केट की सोच है इन जनरल. मैं कोई पार्टी के खिलाफ नहीं हूं, मैं कोई पार्टी के अगेंस्ट नहीं हूं, मैं कोई पार्टी के प्रो भी स्टैंड नहीं लेना चाहता, बट जो मार्केट सोच रहा है वो ये सोच रहा है. अभी आपको अच्छा लगे बुरा लगे, मुझको अच्छा लगे बुरा लगे, ये पॉइंट अलग है, बट मार्केट ऐसा सोच रहा है. यस, क्या करें? अभी वी हैव टू प्लान, वी हैव टू यूज दैट एंड मेक मनी, वी हैव टू यूज दैट टू मेक मनी. एक इंफॉर्मेशन है हमारे पास, लेट अस यूज इट इन मेकिंग मनी. Yes, sir. Any other questions? Any other questions, or we can end the meeting? Okay, guys, in that case, as we don't have any more questions, I will end the meeting over here. We'll shortly, as promised, in the respective groups, I will try to
पोस्ट दिस प्रेजेंटेशन जो हमने आज देखी थी उसका पीडीएफ वर्जन आई पोस्ट इट सो यू हैव ऑल द डेटा विथ यू. इफ देर इज वन और टू क्वेश्चन और इफ देर इज वन वन मोर क्वेश्चन आई विल टेक एंड देन वी कैन एंड वेबिनार ओवर हियर. ओके आई डोंट थिंक वी हैव एनी मोर क्वेश्चंस. इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस तो आप ग्रुप में मुझको लिख के भेज सकते हैं. तो थैंक यू गाइस फॉर बीइंग हियर आफ्टर अ लॉन्ग टाइम. थैंक यू फॉर द टाइम. वी हैड अ वेबिनार एंड इट वाज नाइस टू इंटरेक्ट विद ऑल ऑफ यू. लुकिंग फॉरवर्ड टू सी यू ऑल इन फ्यूचर वेबिनार्स. थैंक्स बाय. हैव अ नाइस इवनिंग. थैंक यू. हैव अ नाइस इवनिंग.